हेलो, मेरा नाम राकेश पालीवाल है। ये मेरे छोटे ब्रदर हैं हेमंत पालीवाल। हम दोनों प्रतापगढ़ राजस्थान से हैं। हमने हेयर ट्रांसप्लांट एंड कॉस्मेटिक सेंटर पर हेयर ट्रांसप्लांट करवाया है। यहाँ की सर्विस हमें बहुत अच्छी लगी है। डॉक्टर पूजा, डॉक्टर ध्रुवगिल, मैडम सारा, इन्होंने जो हमारी हेयर ट्रांसप्लांट किया है बहुत अच्छे ढंग से किया है, बिना पेन की किया है। इतना अच्छा माहौल ओटी में था, पता ही नहीं पड़ा कब हेयर ट्रांसप्लांट हो गया है। हम हेयर ट्रांसप्लांट से बहुत खुश हैं। मेरा नाम हेमंत पालीवाल, मैं इसका छोटा वाला भाई हूँ। और इस क्लिनिक में मुझे पेनलेस ये जो हेयर ट्रांसप्लांट हुआ है बहुत आसानी से हो गया और टाइम का पता भी नहीं चला कि कितनी जल्दी मेरा हेयर ट्रांसप्लांट हो गया। और मैडम सर और सब ने अच्छा सपोर्ट किया है और अच्छा ट्रीटमेंट है, बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। आप कराइए।